lockdown to contain the deadly coronavirus. India has reported 68 deaths as of now and confirmed cases spikes to 2,902. If we just have a look at the numbers coming in from different states, in fact, let me take you and give you an idea at what number these different states stand, especially first of all talking about Delhi. And this, as per the information put up by the Ministry of Health and Family Welfare, total number of cases in Delhi stands at 386, of which 6 people have died so far. So of course the numbers have increased, especially after the Nizamuddin event came to the fore. The numbers have actually now increased. Talking about Andhra Pradesh, total number of cases stands at 161. And also moving forward, when we talk about Karnataka, 128, highest number of cases are now being recorded by Maharashtra, which stands at 423, with 19 deaths and 42 cases, and 42 people who have been recovered. So these are the figures that we are now tracking in. As far as Kerala is concerned, total number of cases stands at 295, with 2 deaths that have been reported till now, and 41 cases, or perhaps people who have been cured. Coming to other states, Rajasthan, when we talk about, the total number of cases stands at 179, with the 3 cases of patients who have been recovered. Again, then Tamil Nadu has also now crossed the 400 mark. Tamil Nadu stands at 411. Total cases there are 411, with 6 cases of people who have been discharged. Telangana is almost touching 200 now, with 158 cases right now and 11 deaths that have been reported so far. As far as West Bengal is concerned, total cases there stands at 63, with 3 deaths that have been reported and 3 patients who have been recovered so far. Uttarakhand still at 16, Mizoram 1, Odisha 5. So these states at least are at the low right now. But talking about the other states and union territories which are showing spot in numbers, it is Delhi, Kerala, I would say Maharashtra for sure, and Tamil Nadu, which shows a grim figure as far as the total number of confirmed cases are concerned. Let's listen in to Health Minister. The low right now, but talking about the other states and union territories which are showing spot in numbers, it is Delhi, Kerala, I would say Maharashtra for sure, and Tamil Nadu, which shows a grim figure as far as the total number of confirmed cases are concerned. Let's listen in to Health Minister. देखिए, मैं जो सरकार के अस्पताल जहां COVID-19 के मरीजों के लिए डेडिकेटेड फैसिलिटीज क्रिएट की गई हैं, उनका विजिट कर रहा हूं। कल मैंने राम मनोहर लोहिया अस्पताल और सफदरजंग अस्पताल का विजिट किया था, आज ये लोकनायक अस्पताल का विजिट किया है। यहां पर लोकनायक अस्पताल में लगभग 2000 बेड्स की व्यवस्था की गई है, जिसमें 1500 बेड्स तो लोकनायक अस्पताल में और 500 बेड्स जीबी पंत हॉस्पिटल में। इस समय मैंने देखा कि यहां करीब 290 कोविड के पॉजिटिव या सस्पेक्टेड ऐसे कुल मिला के मरीज एडमिट हैं, जिसमें से 5 मरीज आईसीयू में हैं। वो थोड़ा सा उनको ऑक्सीजन सपोर्ट पर है, वेंटिलेटर इत्यादि पर नहीं है, बाकी सब लोग अलग अलग आइसोलेशन वार्ड्स में हैं, वो सभी स्टेबल हैं। मेडिकल सुपरिटेंडेंट साहब के साथ अस्पताल में जहां जहां व्यवस्थाएं की गई हैं, अलग अलग ब्लॉक्स में स्पेसिफिकली डेडिकेटेड वार्ड्स बनाए गए हैं, नर्सिंग होम के कमरों को वार्ड्स में परिवर्तित किया गया है, और इसके साथ साथ
जो डॉक्टर्स और जो हमारे दूसरे एम्प्लॉयज हैं, नर्सेज हैं, जो इनकी देखभाल करते हैं, उनमें से बहुत सारों को उनके लिए भी इसी कुछ के लिए इसी कैंपस में और कुछ के लिए पास के एक होटल में रहने की व्यवस्था की गई है ताकि उनको ट्रांसपोर्टेशन के इश्यूज ना हो और उनको कोई एक प्रकार से फैमिली वगैरह के साथ जाने की जरूरत ना पड़े, यहीं आसपास ही वो जिसे कहते हैं सेमी क्वारंटाइन उस तरह की फैसिलिटी में रहें। तो ये सारी व्यवस्थाओं को मैंने देखा है और सारे सिस्टम के अंदर लोग जागरूक हैं, व्यवस्थाओं को आवश्यकता के हिसाब से एक्सपेंड भी करते जा रहे हैं। ओपीडी को अभी दो दिन के बाद से उन्होंने निर्णय लिया है कि वो पूरी तरह से बंद करेंगे। मैंने अस्पताल को सुझाव दिया है कि एक ऐसा यहां पर व्यवस्था क्रिएट करें कि जो पेशेंट्स का ट्रीटमेंट यहां पर चल रहा था वो टेलीफोनिक एडवाइस ले सकें, क्योंकि अभी भारत सरकार ने जो डिजिटल प्रिस्क्रिप्शंस हैं फार्मेसी के लिए दवाई को होम डिलीवरी करने के लिए और टेलीमेडिसिन की जो फैसिलिटी होती है उसके लिए जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, गाइडलाइंस हैं, उनको सबको नोटिफाई किया है ताकि इस दौरान ये सारी व्यवस्थाएं जो है कानूनी तौर पर भी फैसिलिटेट हो सके। मैं सभी जितने भी मरीज यहां पर भर्ती हैं और देश में विभिन्न स्थानों पर भर्ती हैं उन सबके स्वास्थ्य लाभ की कामना करता हूं और मुझे पूरा विश्वास है कि जिस मेहनत के साथ हमारे डॉक्टर, नर्सेज, अस्पताल के विभिन्न कर्मचारी, हमारे सीनियर डॉक्टर्स, अधिकारी अस्पताल के अंदर, सब प्रकार का वॉच एंड वार्ड स्टाफ है, सैनिटेशन स्टाफ है, ये जिस प्रकार से गहराई, गंभीरता, कमिटमेंट के साथ लगे हैं, हम बहुत जल्दी जो कोरोना के ऊपर जो विजय है इसको प्राप्त करने में सफल होंगे। सर, जो बोला जा रहा उसमें अभी तक शॉर्टेज किसी भी प्रकार की शॉर्टेज पूरे देश में नहीं है। मैंने पहले भी कहा कि मैं हर रोज देश के सभी स्वास्थ्य मंत्रियों से बात करता हूं, मेरे डैशबोर्ड पर हर जो चीज की आवश्यकता है उसकी किस स्टेट में कितनी उपलब्धता है वो सब उपलब्ध है और इसके साथ साथ आने वाले समय में भी बड़ी मात्रा में जो पीपीईज हैं और N95 मास्क हैं, इसके साथ साथ और वेंटिलेटर्स हैं, इन सबको बड़ी मात्रा में प्रोक्योर करने के लिए जो व्यवस्था है बहुत एडवांस स्टेज में है। कमी न होने के बावजूद भी अगले सप्ताह में और बड़ी संख्या के अंदर ये जो चीजें हैं ये स्टेट्स में पहुंचेंगी। सर, आपने कहा सर हेल्थ वर्कर्स को जो काफी जगह से कंप्लेंट आ रही है कि वो उसको टारगेट किया जा रहा है या वो शिकार हो रहे हैं लोगों के एग्रेशन की, इससे ज्यादा कोई तकलीफदायक बात नहीं हो सकती। मैं होम मिनिस्ट्री को निश्चित रूप से बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने कल निर्णय लिया है कि एनएसए के कानून के अंतर्गत ऐसे लोग जो हमारे डॉक्टर्स को या हमारे हेल्थ सिस्टम के साथियों को जो कि कोरोना वायरस वॉरियर्स की तरह काम कर रहे हैं, अगर कोई भी टारगेट करेगा तो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कानून इस्तेमाल किया जाएगा। इसका देश के गृह मंत्रालय ने एक बहुत बड़ा मैसेज दिया है और मेरा देश में समाज के लोगों से ये अपील है कि आप किसी भी रूप में जो लोग आपके प्राणों की रक्षा के लिए दिन रात काम कर रहे हैं बिना इस बात की परवाह किए कि उनके शरीर में भी तकलीफ पैदा हो सकती है, फिर भी वो कमिटमेंट के साथ काम कर रहे हैं, उनका सम्मान करिए, उनकी रिस्पेक्ट करिए, उनके साथ कॉपरेट करिए और इस प्रकार से उनको अपमानित करने का प्रयास न करें। उनके ऊपर फिजिकल असॉल्ट तो बहुत बड़ी चीज है, ये जो कोई ऑस्ट्रसाइज कर रहे हैं, कोई उनको स्टिग्मा के साथ जोड़ रहे हैं, ये सारी चीजें जो है सभ्य समाज में टॉलरेट करने लायक नहीं है। ऑलराइट, सो दैट वाज हेल्थ मिनिस्टर अप्राइजिंग एवरीवन ऑफ द करंट